हेलो फ्रेंड, वेलकम माय परी चैनल। आज मैं आपके लिए एक घरेलू नुस्खा लेके आई हूँ जो कि बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये ज़रूर पसंद आएगा। बच्चों को हम जब कफ हो जाता है वो बहुत ही चिड़चिड़े हो जाते हैं, तो हमें सोचते क्या करें। तो ये एक घरेलू नुस्खा है जो आपको बहुत पसंद है। चलिए करते हैं स्टार्ट घरेलू नुस्खा बनाने का। एक पोटली तैयार करूँगी अजवाइन और लहसुन की। ये देखिए मैंने अजवाइन लिया है और ये लहसुन लिया है मैंने। पहले मैं लहसुन को फ्राई कर लूँगी, थोड़ा सा भून लूँगी अच्छे से। भून रहे हैं, आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। ये एक पोटली जैसी तैयार होगी। आप इससे बच्चों इसकी स्मेल दिला सकते हैं या उसका सेक छाती में दिला सकते हैं इसका पोटली का। मैं जब भी मेरे बच्चों को कफ़ होता है तो मैं यही घरेलू नुस्खा उन पर प्रयोग करती हूँ और बाहर का दवाइयाँ नहीं खिलाती उनको। उनका 1-2 दिन में ठीक हो जाता है। ये नुस्खा 0 से 5 ईयर बच्चों के लिए है। अब बड़े भी यूज़ कर सकते हैं, बट बच्चों को ज़्यादा असर करता है। देखिए मैंने अजवाइन भून लिया है। इसको थोड़ा सा अच्छे से पॉप अप हो जाए ना, तब तक भूनेंगे। आप बच्चों का सिरहाने के नीचे भी इसको रख सकते हो पोटली को। जब वो सोए हो उनके नाक के थोड़ा सा पास में भी रख सकते हो। देखिए भून के रेडी हो चुका है। अब मैं इसका एक पोटली तैयार कर लूँगी। पोटली को मैं धागे से बांध लूँगी अच्छे से। आपको डायरेक्ट बच्चों की छाती में नहीं वो करने से। आप जब भी ये ठंडा हो जाएगा बच्चों को इसका सेक देना है तो थोड़ा सा हल्का सा गर्म कर लें तवे में, एकदम ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा हल्का सा, फिर उसको सेक दें, डायरेक्ट ना दें। बच्चों की स्किन बहुत सॉफ्ट होती है, इसलिए हम इसको डायरेक्ट नहीं देंगे। आपको दूसरा नुस्खा बताऊंगी। ये है थोड़ा सा अजवाइन मैंने भून लिया, इसको भी थोड़ा सा हल्का सा भूना। इसके लिए मुझे सरसों का मस्टर्ड ऑयल चाहिए, सरसों का तेल। वो भी बहुत अच्छा होता है बच्चों के लिए। देखिए ये भुन चुका है। अब मैं इसका थोड़ा सा एक पाउडर जैसा बनाऊंगी। इसको पीस लूँगी थोड़ा सा दरदरा। देखिए भून के रेडी हो चुका है। अब मैं इसको इसी में थोड़ा सा इसका पाउडर तैयार कर लूँगी। देखिए हो चुका है पाउडर रेडी। ये मस्टर्ड ऑयल है, सरसों का तेल। अब मैं इसको एक उसमें निकाल लूँगी प्लेट में। इसमें मस्टर्ड ऑयल ऐड करूँगी। अब इसको थोड़ा सा पकने दूँगी। आप इसका इसका लेप बच्चों के सर के ऊपर रखें तो इसका बहुत अच्छा करता है। आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आपको कमेंट सेक्शन में बताइए मुझे ये वीडियो कैसी लगी, कमेंट करके। बाय।